आज बनाएंगे व्रत में खाने के लिए क्रिस्पी करारे साबूदाने वड़े। तो चलिए बनाते हैं। ये मैंने आधा किलो साबूदाना लिए, एक पानी से वॉश करना है और इतना पानी डालना है कि ढक जाए और आधे घंटे के लिए छोड़ देना है। हमारे साबूदाने भीग के तैयार हो चुके हैं, ये देखिए। अब हम इसमें 5 बॉयल आलू डालेंगे मीडियम साइज के। चॉप हरी मिर्च डालेंगे 2 टेबलस्पून, 2 टेबलस्पून चॉप हरा धनिया डालना है, आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च, स्वाद अनुसार आपको डालना है सेंधा नमक और इन सारी चीज़ों का आपको एक साथ मिला लेना है। पानी डालने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। ऑयल आपको मीडियम फ्लेम पे गर्म करना है। ये मूंगफली का ऑयल है, आप चाहे तो घी भी ले सकते हैं। एक एक करके ये टिकिया हम इसमें डाल देंगे, 1 मिनट तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। फिर इसे फ्लिप करके एकदम गोल्डन क्रिस्प होने तक आपको साबूदाना को पकाना है। ये तैयार है हमारा साबूदाना वड़ा।